गाइस आप लोग देख ही सकते हो, हमने एम्पलीफायर को बाहर निकल लिया है। अनबॉक्सिंग हो गया हमारा। तो आपके सामने है एमआर कंपनी का MA1250 एम्पलीफायर है। तो गाइस इस एम्पलीफायर में आपको 4 माइक कनेक्टर मिल जाएगा, 1 2 3 4। ब्लूटूथ कार्ड भी मिल जाएगा, बहुत अच्छा क्वालिटी का ब्लूटूथ कार्ड मिल जाएगा आपको। यूएसबी हो गया, SD कार्ड हो गया और ऑक्स भी मिल जाएगा आपको। तो आपको और पावर सोर्स हो गया, ऑडियो इंडिकेटर आउटपुट हो गया,